हे फ्रेंड्स, मोस्ट वेलकम फॉर माय यूट्यूब चैनल। आपका करते हैं एक और न्यू वीडियो में स्वागत। कैसे हो आप? जय भीम जय भारत। तो भाई आज मेरे बाइक में कुछ दिक्कत हुई है। दिक्कत आज ही नहीं, बहुत दिन हो गए हैं, जो कि मेरी बुलबुल यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होगी। और दिक्कत क्या हुई है, ये जो है इसमें चैन अड़ रही है, क्योंकि ये जो फ्रंट वाली पॉकेट है जो चैन की, जिसे हम देसी भाषा में चांद कह देते हैं, पीछे वाला से भी छोटा है, फ्रंट वाला नीचे है, जिसके कारण चैन यहाँ पे अट रही है। तो मैंने हिसाब लगाया कि अगर हम इसको थोड़ा और नीचा कर दें सस्पेंशन को, तो मेरे ख्याल से ये ऊपर उठ जाएगा। अगर मैं यहाँ पे इसको लेके आ जाऊँ नीचे वाला, सबसे नीचे वाला में, तो चैन ये थोड़ी सी ऊपर की तरफ हो जाएगी और चैन भी ऊंची हो जाएगी, क्योंकि पीछे वाला हिस्सा थोड़ा ऊपर न होगा, ऊपर की साइड में होगा, तो यहाँ से कम आवाज़ आएगी। और आपको आवाज़ भी सुना देता हूँ कैसी आवाज़ कर रही है फ़िलहाल। ये सुन सकते हो आप, ध्यान लगा के और कान लगा के। दोबारा से घुमा के दिखाता हूँ, ये आवाज़ कर रही है यार, यहाँ पे हट रहा है। और तो ये प्लास्टिक मरगाट है, इसमें तो क्या ही हटेगी, चैन अड़ेगी तो भी आवाज़ नहीं आएगी। यहाँ पे हट रहा है, जिसके कारण आवाज़ आ रही है। बाकी बुलबुल हमने परसों धोई थी, और लुक चेक कर सकते हो आप कैसा है। नाइस है। और थैंक यू भैया, आपने सपोर्ट किया मेरी वीडियो पे। एक वीडियो जो मैंने बाइक ली थी उस पर ऑलमोस्ट 27K के लगभग जाने वाले व्यूज़, उसके लिए शुक्रिया आपका और थैंक यू। चलिए अभी चाबी पानी लगाते हैं और सस्पेंशन को ऊपर उठाकर इसकी सस्पेंशन को थोड़ा डाउन करेंगे। तो यहाँ पे हम हमारा सामान रखते हैं, थोड़ी चाबी पहनने, पचकस प्लास और ये थोड़ी देख सकते हो आप, यहाँ पे रखता हूँ ब्रो। और जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत है मैं अभी ले लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये 4 चीज़ मैंने ले ली है, और ट्राई करते हैं कि आपको दिखाता हूँ मैं अच्छी क्वालिटी में रख के मैं उनको वीडियो में और करते हैं। अभी आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से ऐसे पेचकस को घुमा के लगाना है। और एक ख्याल से यहाँ ऐसे नहीं, किससे था वो वीडियो में देखा तो था। अच्छा, इसके नट के साइज की चाबी चाहिए। चाबी बड़ी है ना छोटी है, लेके आता हूँ मैं। ये बड़ी चाबी मैं लेके आ चुका हूँ और आपको दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे ऐसे पेचकस को लगाकर, नहीं यार ऐसे बन तो नहीं रहे यार, क्या करें, इस तरह से करना पड़ेगा जहाँ से मोबाइल भी ना हिले और अब हमारा काम भी हो जाए। अभी आप देख सकते हैं ऐसे करके यार, उठ तो नहीं रहा मेरे से, काम बन तो नहीं रहा। ये पेचकस ट्राई करूं, बनगी हो गया है। आपको दिखाऊं, ये देखो, आपको दिखा देता हूँ। ये आ गया नीचे वाले में, सबसे नीचे वाले में आ गया, सेटिंग हो गई है सबसे नीचे वाले में। ढीला अभी है, पर साइड का और करना है ना हमको, उसके कारण ढीला है। अभी उसकी साइड में यार फ़ोन कैसे रखूँगा, इसको ही लेके चलते हैं, वॉशिंग मशीन वाली फ्रॉड। दिखाई तो आपको नहीं दे रहा होगा, लेकिन कोशिश करूँगा कि आपको समझा दूँ कैसे लगे। यहाँ पे ऐसे नट लगाकर, नट क्या चाबी लगाकर, और ओह शिट, ये तो स्लप मार रही हो फ्रेंड, स्लप मार रही हो पकड़। अरे यार, पेचकस तो वही है।
हाँ हो गया फ्रेंड्स, ये देख सकते हो अभी ज़्यादा नहीं घूम रहा, सस्पेंशन डाउन हो गया अपना। अब देखें, हाँ यार एक भी आ रहा है, इससे डाउन क्या करूँ मैं। बाकी पहले से कम बढ़ रहा अभी मेरे ख्याल से इसकी चैन को टाइट कर दूँ तो साउंड कम हो जाएगी। भाई सस्पेंशन डाउन करने के बाद में भी वो दिक्कत सोल्व नहीं हुई, देखो। और वो दिक्कत पता क्या, मैं सोच रहा था यहाँ पे मैंने ये खोल दिया है मरकाट, मुझे लग रहा था यहाँ पे अट रही है, लेकिन यहाँ की साउंड है ही नहीं। साउंड है इसकी चैन की, और चैन की इसलिए आ रही है क्योंकि जो ये है ना टीथ, इसका थोड़ा उस साइड है और ये पहिया इस साइड को निकला हुआ है, इसको परली साइड को करना पड़ा, थोड़ा उस साइड को दबाना पड़ा, जो कि मैं अभी फ़िलहाल कर रहा हूँ। और हो सकता हो तो मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा, और नहीं हो पाया तो सॉरी, मैं माफ़ करना मुझे। और ट्राई करते हैं। देखो मैंने ग्रीसिंग ऑयलिंग ओके कर रखी है, मैं सोचता था कि ग्रीसिंग के कारण कर रही है, साउंड कर रही है इस चीज़ के कारण, पीछे से नहीं हो रही, आगे से हो रही है। और आगे से इसलिए हो रही है, ये तीत ऐसी है ऐसी, और ये चैन ऐसी है, ये तीत ऐसी, इसलिए जोर मार रही है। भाई ये साउंड तो नहीं गई है, बाकी पहले से हल्की तो करी थी मैंने। और दिक्कत है उसके इंजन के, मतलब ये सेटिंग है ना गियर बॉक्स में, वो थोड़ा पंगा है, यहाँ से सेटिंग नहीं सेट होगी, वहीं से पता नहीं, कंपनी वाले ही कर सकते हैं, करेंगे तो, करने वाले होते तो कभी के कर देते यार। अभी ग्रीस लगा लेते हैं, थोड़ी साउंड डाउन हो जाएगी। ग्रीस इसलिए लगा रहा हूँ कि चिकना हो जाए और आवाज़ कम करे। तो है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि अभी फ़िलहाल मैंने ग्रीस इतना लगा दिया कि चपड़ चपड़ की आवाज़ आने लगी, लेकिन उसकी आवाज़ बहुत कम हो गई है, पहले से तो बहुत ही ज़्यादा कम हो गई, देख सकते हैं। अब ये चले ऐसे ही ग्रीस करूँगा, एक 2-3 हफ्ते में ऐसे ही ग्रीस करते करूँगा, जिससे इसकी साउंड बहुत कम ही आएगी। ये मजे हो गए, थैंक यू। अगर आपको भी कोई ऐसी दिक्कत हो भाई, ऐसे लथड़ दो ग्रीस के अंदर, क्योंकि मोबिल तो डटने वाला नहीं। मोबिल से हाँ एक दिन के लिए साउंड थोड़ी मंदी हो जाएगी, फिर मोबिल दोबारा करने पड़ेगा आपको अगले दिन भी, और काला भी हो जाएगा। अगर ग्रीस लगा दोगे तो बहुत सही रहोगे, जो कि आप देख रहे हो ग्रीस। और मेरी ब्लैक बुलबुल बहुत ही क्यूट लग रही है मुझे को। अब ये फ़िल्टर मैंने काट के निकाल दिया है, जिससे अभी नॉर्मल आवाज़ आ रही है, प्यारी लग रही है वही आवाज़ आपको। और अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया तो चैनल को करें सब्सक्राइब, और वीडियो को करें लाइक, और वीडियो को करें शेयर। ऐसे कोई भाई बंधु दुखी होया हो उसके पास में भेज देना, #platina110। सेफ राइड सेफ लाइफ, बाय। जय भीम जय भारत।